मैंने अपने लिए अमेज़न से मंगाया, देखना चाहोगे क्या मंगाया है? लो ये देखो। तो अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, तो चलो तुमको दिखाते हैं। देखो ये लाइक इसका हम ऐसे करके एक्सचेंज कर सकते हैं। इसका हम ऐसे करके एक्सचेंज कर सकते हैं। पीछे कैसा लग रहा है? आप लाइक सब्सक्राइब कर दो। मैं कैसा लग रहा हूँ, तो अच्छा लग रहा हूँ तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना।